कब सिरप लिया, नींद आने लगी, एलर्जी की दवा खाई, थकान सी महसूस होने लगी। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इनमें जो ड्रग होते हैं वो ज़्यादातर एंटीहिस्टामिनिक ड्रग होते हैं, और हिस्टामिन जो होता है वो आपको जगाने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट केमिकल होता है। तो ये सारे ड्रग ब्रेन में जा करके हिस्टामिन के सिग्नल को ब्लॉक कर देते हैं, जिसकी वजह से आपको नींद और थकान जैसी फील होती है। तो इसीलिए इन सारी दवाइयों को कोशिश करें कि रात के समय लें। और ऐसे ही छोटे और इम्पोर्टेंट साइंस फैक्ट को जानने के लिए हमारे चैनल से जुड़ें। टैबलेट टेल्स बाय तिवारी। धन्यवाद।